काँग्रेसनी असं परिस्थिती केली होती की त्यांना थोडस काय म्हणतात इनसिक्युरिटी असती कि हे शिवाजी महाराज परिवार आहेत तर ते पुढे आले की मग आमचं काय होईल तर नेहमी त्यांना बाजूला घ्यायचं पण मागेच राहायचं मतलब मागे ठेवायचं माझी मराठी अशीच आहे की समजून घ्या मी राजस्थान वरून आहे तरी पण असं मी एकमेकाशी बोलू शकते मराठी पण स्टेज वर आलं की मनोव्ह करायला मला थोडस प्रॉब्लम हो, प्रॉब्लेम होती और इसलिए मेरा हिंदी मराठी कभी कभी मी हिंदी का शब्द भी भूल जाती म्हणजे मराठी बीच मे तो उसी तरीके से मैं आपको बता रही हूँ कि उदयन राजे ने बहुत बहुत परिश्रम किया है अभी जो यहाँ पे पहुंचे हैं, अभी जे बगता है तस इतना सोपा न होता तटी पर इसलिए कि उनके लिए इत, मतलब कि लोग ऐसे लगता था कि ये अगर आगे चले जाएंगे तो उनको कोई रोक नहीं सकता और उस परिवार से आए हैं जिसका लक्ष्य एक ही रहा है लोगों के लिए काम करना, जो अपने लिए नहीं कर सकते उनके लिए काम करना। अपन भी अपने बच्चों को सिखाते हैं कि अपने दादा कि अपने परिवार में पर दादा कि पंजोबा तैनिकाएं गेला है। वैसे उधर का दिन ना अपन धीरे से को लगेला होता है कि तुम जो परिवार खाया है, तुम्हीं तय अब तक तुम तेंची कॉले� बा साहेब ने नहीं तुम्हें काब एक नहीं करना तुम्हें लोकन साठी काम करना तुम्चे शिवाजी महाराज के परिवार में आए हो तो क्या कुछ नहीं मिला है। सब कुछ मिला है मान मिला है आदर मिलता है सम्मान मिलता है तो उसका फिर कुछ वापस देना जरूरी है ऐसे बच नहीं सकता है सब ले लेके अपन पचा सकते हैं नहीं पचा सकते हैं तो देना भी बहुत जरूरी है तो जितना मिला है उतना देना शायद मुश्किल ही है लेकिन उनका प्रयत्न है कि मरते दम तक उनको आप लोगों के लिए काम करना है